नंबर 1, आपको पता है एक व्यक्ति जिसका वजन पृथ्वी पर 60 केजी है, उसी व्यक्ति का वजन चंद्रमा पर 10 केजी और सूर्य पर 1680 केजी होगा, क्योंकि चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी के तुलना में 1.6 और सूर्य पर 24 गुना ज़्यादा है। नंबर 2, क्या आप जानते हैं हमारी नसों में खून 400 प्रति किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ता है और पूरे दिन भर में लगभग 96,000 किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है। नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी कि यदि कोई व्यक्ति खर्राटे लेकर सो रहा है तो उसे कोई सपना नहीं आएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।